क्या ऐसा हो सकता है मुर्दे जो 100 साल से दफन हैं वो फिर से जी उठे, या फिर कोई रहस्यमय जीव या कुछ और। हेलो माय डियर व्यूअर्स, स्वागत करते हैं आप सभी का मेरे चैनल में। आज का वीडियो को स्किप मत करना, बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। एक ऐसा सच्ची घटना फैक्ट मैं बताने जा रहा हूँ, तो शुरू से लेकर अंत तक देखें। तो ये घटना भारत के एक छोटा सा गांव का है जो अरुणाचल में पड़ता है। गांव का नाम है तिरु और ये लेपारादा जिले में पड़ता है। तो ये घटना बहुत तेजी से वायरल हो रही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में और न्यूज़ कवरेज भी मिला है। सच है या बनी बनाई बातें किसी को पता नहीं। कोई कहता है अजगर, कोई कहता है पोर्कुफाइन, कोई कहता है इविल स्पिरिट। गांव वालों का तो कहना है कि ये एक खतरे का साइन हो सकता है। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं इस वायरल वीडियो को। जैसे कि आप सबने देखा कि एक अजीब सा आवाज़ तो है। इसी चीज़ का पता करने के लिए मैं गया जगह पे एज ए आई प्रूफ, और ये आवाज़ 2013 एंड 2014 को भी सुना गया था, लेकिन कुछ सबूत ना होने का कारण से ये आगे स्टेप नहीं बढ़ पाया। ये आवाज़ तो मेरा ख्याल से 13-14 तक भी सुनाई दिया था। 13-14 ये 2000 का 13-14 में ना। तो उसको हम बता दिया बस्ती लोग को, लेकिन उन लोग विश्वास ही नहीं हुआ था। लेकिन फाइनली कुछ दिन पहले ये आवाज़ डॉक्यूमेंट कर पाया और लकीली रिकॉर्ड कर पाया। तो फिलहाल अभी तक कोई कंक्लूजन नहीं आया है, ना ही कोई डिपार्टमेंट का तरफ से कोई कुछ खबर आया है, ना ही बस्ती वालों के तरफ से कोई कुछ खबर। एक सेटिस्फैक्शन नहीं है, तो वो सेटिस्फैक्शंस को पूरा करने के लिए मैं खुद पर्सनली विजिट किया। तो एक छोटा सा क्लिप आप देख सकते हैं। सो हाय एवरीवन, हम लोग अभी इस वक्त यहाँ पे है जहाँ पे मिट्टी से आवाज़ निकलता है बोला अंदर से। तो अभी हम लोग एक भाई और हम दोनों जस्ट अभी पहुँचा है। बहुत थक गए, बहुत रास्ता आप है। तो ये तिरु बस्ती है। तो अभी ये हम लोग इधर पहुँच गया। तो गाइस, जैसे कि आप देख सकते हैं हम लोग को पहुँच गया। इधर दिखा दो थोड़ा सा। जगह छोटा सा है, यहाँ से आवाज़ आता है बोले, तो यहाँ से आवाज़ निकलता है बोले, लेकिन फ़िलहाल अभी नहीं है, आवाज़ नहीं निकल रहा है। तो गाइस, ये बस्ती वाला वो लोग, बस्ती वाला का सीनियर लोग, पूरा गांव वालों मिल के ये पूरा बेड़ा बंद कर दिया ताकि वो इधर आके इधर उधर छेड़खानी ना करे। इसके लिए शायद सीनियर्स लोग पूरा मिल के मना भी किया है ये इसको करने के लिए। अभी शायद अंदर क्या है किसी को पता नहीं है, सस्पेंस में है। मुझे भी पता नहीं, इसका भी इवेंट ये बस्ती वाला लोग को भी पता नहीं है। गांव बुरा भी ऑलरेडी बोला है कि एग्जैक्टली क्या पता नहीं। यहाँ में पहले घर आता बोले इंसान। तो गाइस, जैसे कि आप सबने देखा, हम लोग यहाँ से सुबह निकला, वहाँ फुल डे पूरा स्पेंड किया कि वो आवाज़ को रुक के कि कब होगा क्या होगा, लेकिन आवाज़ अनफॉर्चुनेटली हम लोग नहीं सुन पाया। जैसे कि आप सभी का एक कमेंट्स आ रहा है कि हर वीडियो में कि जैसे भी लेके क्यों खोदाई नहीं कर रहा है, क्यों वो कर रहा है, पैसा कमी है क्या। ऐसा कुछ नहीं है। जैसे भी जो है आने से एक प्रॉब्लम है, हिली एरिया है, लैंडस्लाइड होने का बहुत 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 ज़्यादा चांसेस है। इसके लिए वो लोग को वो चीज़ को बचाने के लिए वो लोग जेसीबी को यूज़ नहीं कर रहा है। जब हम लोग विज़िट किया था तब कुछ आवर पहले डीसीबी विज़िट किया था। तो अभी देखना है फ़िलहाल क्या होगा क्या नहीं होगा, आगे क्या एक्शन लेने जा रहे हैं
आगे क्या इंफॉर्मेशन निकालने जा रहा है। एक और बात शेयर करना चाहूँगा ये तिरी विलेज का बारे में। ये वन ऑफ द ओल्डेस्ट विलेज में से है। ये विलेज का थ्रू बहुत सारा विलेजेस निकला है, तो बस्ती वालों ने स्टोन बना के रखा है, तो आप लोग देख सकता है स्क्रीन में। तो गाइस आज का वीडियो यही तक था। कीप सपोर्टिंग, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना और फीडबैक ज़रूर देना कमेंट सेक्शन में। आप लोग क्या सोचता है ये घटना का बारे में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।